तो मेरे घर के सामने ना ये बहुत प्यारा पेड़ है। यहाँ पे इतनी बर्ड्स आती हैं, इसमें कुछ तो ऐसे इमली जैसा रेड कलर का ना एक फ्रूट लगता है, वो सभी बर्ड्स की इतना फेवरेट है। मतलब दिन में ये पैरट्स हैं या और भी अलग अलग तरह की बहुत सारी बर्ड्स आती हैं, सारा दिन चहकती रहती हैं। और रात में जो ये आते हैं ना बैट्स वगैरह, उनका भी बड़ा फेवरेट है, वो भी बहुत चिल्लाते हैं यहाँ पे। तो मैं तो रोज़ इतने अच्छे अच्छे बर्ड्स देखती हूँ। कभी तो वो ग्रीन कलर की बहुत प्यारी स्पैरो भी आती है। फ़िलहाल तो यहाँ पे तोतों के लगी पड़ी है, मतलब कुछ दिन से इतने तोते आते हैं यहाँ पे ये इमली खाने के लिए, बड़ा प्यारा लगता है।